चलिए लेवल देखने का नया तरीका आज हम लोग देख रहे हैं टोहन जी से। नहीं ये हम नहीं जानते हैं हम भी, मगर ये आपका नया तरीका है। ये पानी का बाल्टी रख दिए हैं और ये देखिए, ये हम जो यहाँ से बांध लिए, ये हमारा लेवल पाइप है। यहाँ से पानी है, पानी में चौक मार लेंगे, बाल्टी में है और ये लेवल है हमारा। ये मास्टर लेवल हो गया। अब इसी को हम चारों तरफ घुमा लेंगे। हमारा यहाँ लेवल चाहिए, इसको डाउन करना पड़ेगा। ये आपका लेवल कंप्लीट टॉप लेवल है यहाँ, ये जो डाउन करा